फैक्ट नंबर 1। अमेरिका में हर रोज करीब 2 करोड़ मुर्गे खाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 2। टाइगर एक ऐसा जानवर है जो अपने बच्चों की देखभाल नहीं करता। टाइगर के बच्चों की देखभाल एक फीमेल टाइगर ही करती है। फैक्ट नंबर 3। धरती पर सिर्फ चींटियों का बोझ 1 करोड़ टन से ज्यादा है। फैक्ट नंबर 4। एक ऊंट अपने पेट की थैली को मुंह से बाहर भी निकाल सकता है। फैक्ट नंबर 5। क्या आपको पता है कि घोड़े और चूहे ही मात्र ऐसे जीव हैं जो दूसरे जीवों की तरह उल्टी नहीं कर सकते?